बेल्ट की आवाज़ थी। बेल्ट का आवाज़ है नहीं, वो गर्म नहीं अपना आवे। अब ठीक है, बेल्ट की आवाज़ थी, वो कपड़ा लग गया ना, ऑयलिंग थी, ऑयलिंग सुखा दी है, उसकी वजह से आवाज़ थी। वो चिप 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 पट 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 कर बेल्ट लग रही थी ना, उसकी आवाज़ थी। अब कपड़ा मार दिया कूलरों पे, सब साफ हो गया है। वो ऑयल चुप पहुंच गया था ना वहाँ तक, बेल्ट पे भी ऑयल लग गया था। तो इस गाड़ी में ऑयल लीक हो गया था हेड से गैसकेट, तो उसको चेंज किया है बेसिकली है ना बोर्ड लगाकर। और ये इसकी बेल्ट है, बेल्ट में भी ऑयल आ चुका था, तो हमने ऑयल उसको भी साफ़ कर दिया है और एना मोड लगाकर नई गैसकेट लगा दी है इसमें। और साउंड आप सुन ही रहे हो इसकी गाड़ी में। ओके है, करो बंद।